सर्दी, खांसी और जुखाम से हम कैसे घरेलू उपचार के द्वारा अपने आप को ठीक कर सकते हैं और ठीक रख सकते हैं। इसके लिए आपने क्या करना है कि चुटकी भर हल्दी लेनी है और आधा चम्मच आपको शहद, इनको मिलाकर आपको एक बार सवेरे लेना है खाली पेट, एक बार दोपहर को लेना और एक बार रात को लेना है खाना खाने के बाद। इसको कम से कम आप 3 दिन जरूर करेंगे। उसके अलावा आपने क्या करना है कि सरसों का तेल गुनगुना करके अपने मल द्वार में रात को सोने से पहले लगाएंगे। इसको भी आप 3 दिन करेंगे। उसके अलावा सूरज की रोशनी में आप कम से कम 30 मिनट रोज़ बैठेंगे, दिन भर में गुनगुना पानी पिएंगे और कॉटन लेके अपने लेफ्ट नॉस्ट्रल को बंद कर देंगे और राइट से ही सांस लेंगे और राइट से ही छोड़ेंगे। इसको भी आप कम से कम 5 से 10 मिनट रोज़ करेंगे। इन उपायों को कर लीजिए, आपकी समस्या जड़ से दूर हो जाएगी।